ओम शांति। सेकंड में एकाग्र होकर देखिए अपना साकारी स्वरूप। मैं आत्मा शरीरधारी सेवाधारी ब्राह्मण हूं। परमात्मा शिव बाबा ने मुझे चुना है विश्व सेवा के लिए। मैं विश्व सेवाधारी हूं, विश्व परिवर्तक हूं। मैं सभ्यता, दिव्यता और पवित्रता की मूर्त हूं। हर कर्म, हर वाणी, हर संकल्प में सेवा ही सेवा है। अब मैं आत्मा अपने साकारी शरीर से परे, साकारी दुनिया से परे आकारी फरिश्ता बन लाइट के पंख लगाकर उड़ते हुए सेकंड में पहुंच जाता हूं आकारी वतन, सूक्ष्म वतन। यह लाइट का वतन है। मैं फरिश्ता भी लाइट का रूपधारी हूं। मैं डबल लाइट फरिश्ता हूं। मन हल्का लाइट, तन प्रकाशमय लाइट। मैं संपूर्ण फरिश्ता हूं। अपने आकारी फरिश्ता स्वरूप में बाप दादा के साथ सूक्ष्म वतन में बैठकर मैं हर दिशा में प्रकाश फैला रहा हूं। अब सेकंड में बिंदु बनकर मैं उड़ चलता हूं परम धाम। निराकारी वतन परम धाम में मैं आत्मा निराकार बिंदु स्वरूप में स्थित हूं। संकल्प,
स्मृतियां, संस्कार, अनुभव, सब कुछ एक बिंदु में समाहित। सिर्फ मौन, सिर्फ शांति, मुक्ति का अनुभव। असीम शांति के सागर, शक्ति के सागर, बिंदु स्वरूप शिव बाबा से मिलकर मैं बिंदु स्वरूप आत्मा असीम शांति और शक्ति से भर रहा हूं। अब धीरे धीरे निराकारी वतन से साकारी वतन में लौटकर फिर से सेकंड में तीनों स्वरूपों का अनुभव करें। सेकंड में साकारी, सेवाधारी, ब्राह्मण, सेकंड में आकारी, प्रकाशमय फरिश्ता, सेकंड में निराकारी, शांत स्वरूप आत्मा। ओम शांति।